एक छोटी सी चिड़िया थी, भूखी प्यासी। उड़ती उड़ती आसमान में वो अपने लिए भोजन की तलाश कर रही थी। उड़ते उड़ते उसकी नजर एक छोटे से घर पर पड़ी और देखो, उस घर के आंगन में तो बहुत सारे दाने बिखरे पड़े थे। चिड़िया की खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं रहा। वो तुरंत नीचे उतरी और एक एक दाना चुग चुग कर खाने लगी। लेकिन जहां खुशी होती है, वहां कभी कभी मुसीबत भी तो आ ही जाती है। तभी उस घर के आंगन में एक बड़ी सी गाय चिड़िया के पास आई। उसने अपनी पूंछ उठाई और धप! ये क्या? ताजा ताजा गोबर सीधा चिड़िया के ऊपर गिर गया। बेचारी चिड़िया गोबर के अंदर अटक गई। ना ऊपर उड़ पा रही थी, ना नीचे हिल पा रही थी। बस फड़फड़ा रही थी कि किसी तरह बाहर निकला जाए। और अब शुरू होती है उसकी असली मुश्किल। क्या चिड़िया वहां से निकल पाएगी या फिर उसकी कहानी यहीं पर खत्म हो जाएगी? ये जानने के लिए अगला भाग देखना मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर